नमस्कार, एमपी न्यूज कास्ट में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ आशी तिवारी। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रहिए हमारी न्यूज। फतेहपुर जनपद के ग्रामीण क्षेत्रों में लोगों की नींद उड़ गई है। जिधर देखो उधर से एक आवाज आती है, चोर दिखाई दिए। और रात में ड्रोन कैमरा को लेकर सभी के मन में डर बना हुआ है और कई जगह ड्रोन कैमरा को लोगों ने उड़ते देखा है। आप लोगों को बता दें कि फतेहपुर पुलिस अधीक्षक अनूप सिंह को बयान जारी कर बताना पड़ा कि ऐसी कोई बात नहीं है और इस तरह की अफवाहों से बचे, कोई कहीं पर चोर नहीं है। आइए सुने क्या कहा फतेहपुर पुलिस अधीक्षक अनूप सिंह ने। आप देख रहे हैं एमपी न्यूज कास्ट। उत्तर प्रदेश प्रभारी संजय पटेल की रिपोर्ट फतेहपुर। क्षेत्रों में ड्रोन उड़ने की बात लोग बता रहे हैं और साथ ही साथ ये बता रहे हैं कि ड्रोन के माध्यम से रेकी करके चोरी करने का प्रयास किया जा रहा है, जिसमें मौके पर पुलिस जा भी रही है और किसी भी मौके में आज तक किसी भी प्रकरण में ये घटना सत्य नहीं पाई गई है। मैं इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से आप सभी से अपील करना चाहूँगा कि आप अपने स्तर पर किसी भी प्रकार की अफवाहों पर ध्यान ना दें और ना ही किसी प्रकार के जो ये झूठी और गलत बात है इसको फैलाने में सहयोग करें। किसी भी व्यक्ति के साथ सिर्फ अफवाह के बेसिस पर मारपीट करने का प्रयास ना करें और ना ही शांति भंग करने का कोई प्रयास करें। कानून व्यवस्था बनाए रखें। आप सभी को मैं बता दूं कि जितने भी ड्रोन का संचालन किया जाता है वो ड्रोन नीति के तहत ही किया जाता है, उसके अतिरिक्त कोई भी ड्रोन नहीं उड़ रहा है। आप लोग स्वयं आक्रोशित होकर या भीड़ के रूप में किसी भी व्यक्ति के साथ मारपीट ना करें। अगर उसके साथ कोई अनहोनी होती है तो आप लोगों के ऊपर कार्रवाई भी की जाएगी। पुलिस को जो भी आपको सूचना देनी है दो, हम आपके साथ हैं और इस पूरे प्रकरण में संयम बरतें और नियम का पालन करें।